Hello dear students, in this third lecture I welcome you all. This is third lecture on malnutrition, and today we will discuss about SAM, severe acute malnutrition, and treatment of it. As such, we have discussed in previous two lectures about undernutrition and various age dependent and age independent assessment parameters, anthropometric parameters by which we can assess the severity of malnutrition or undernutrition. First and foremost is weight for age, which was commonly used previously. Herein, when weight for age is less than minus 2 Z score for age and sex, then it is designated as underweight, and it can be both either by acute or chronic malnutrition. Then the more important categories are wasting and stunting. And wasting, we have discussed already that weight for height less than minus 2 Z scores for that particular height, and it is a resultant of acute malnutrition. Wasting is a resultant of acute malnutrition, while stunting is a result of chronic malnutrition. Then another age independent parameter which we use for the assessment of malnutrition, it is mid upper arm circumference. And mid upper arm circumference is a good marker of acute malnutrition. As such, acute malnutrition increases mortality, and more reduction in the weight, there is more mortality. And when this more reduced weight is associated with edema, then risk of death increases further. So, jitna weight kam bache ka ho gaya, us particular height ke liye, us hisab se uski mortality ke chances bade jate hain. Aur agar weight reduction ke saath saath edema hai, then it further increases the rate of mortality. So, basic introduction se baad hum baat karenge acute malnutrition ki. Basically, acute malnutrition can be divided into two subgroups, that is SAM and MAP, severe acute malnutrition and moderate acute malnutrition. The basis is weight for height, mid upper arm circumference, and the presence or absence of edema. So, SAM kab bolenge hum? Severe acute malnutrition tab bolte hain when weight for height is less than 2 standard deviation, less than 3 standard deviation for that particular height, and or mid upper arm circumference is less than 11.5 centimeter, and or presence of bilateral pitting edema. So any one of these, any two or all of these will indicate severe acute malnutrition. While in moderate acute malnutrition, the weight for height is usually between 0.2 to 0.3 standard deviation for that particular height, and mid upper arm circumference is between 11.5 to 12.4 centimeter, and there is no pitting edema. Disease burden ki baat karein, to malnutrition mein jo death ya morbidity mortality hoti ho, basically SAM se hi hoti hai. Sabse main cause wahi hai. SAM is one of the most important cause of morbidity and death in children. Asia has more number of child with SAM. Around 13.3 million children are with severe acute malnutrition in Asia, which are far more than African countries. Africa have only 5.6 million SAM children. However, this more children is due to more population of Asia than Africa. It is not percentage or prevalence wise more, but it is by count. In India, in last lecture, we also have discussed about it, that 9.2 lakhs children were found to be suffering with severe acute malnutrition as reported from various Anganwadis in 2020. Why SAM should be identified early? Why should it be promptly treated? Why should we give more importance to this severe acute malnutrition? So, as a SAM is a major contributor for under 5 mortality rate, severe acute malnutrition reduces immunity, and
Reduced immunity increases incidence as well as recovery time of various infections. Whenever there is infection, infection will reduce appetite, it will impair absorption of various nutrients, and thus increases its requirement as well. Thus, a vicious cycle of malnutrition, infection, and infection worsening that malnutrition goes on, and malnutrition worsens, and it will result in death. A common infection in a healthy children, if they are fatal to a ratio of 1, then in some children it is 9 times more fatal. That death rate in healthy and some children is 1:9 for common childhood infections. Thus, SAM should be identified early and should be treated promptly. होता क्या है पैथोफिजियोलॉजी, जब स्टारवेशन होता है, एनर्जी नहीं मिलता है बॉडी को, प्रोटीन नहीं मिल रहा है, सीवियर एक्यूट मालन्यूट्रिशन है, तो क्या फिजियोलॉजिकल चेंजेस होंगे उनकी बात करें. फिजियोलॉजिकल चेंजेस जो कि सीवियर एक्यूट मालनरिश्ड बच्चे में होते हैं, दे आर कलेक्टिवली नोन एज रिडक्टिव अडेप्टेशन. कि वो एक्टिविटी रिड्यूस करेगा, वेरियस मेटाबॉलिक एक्टिविटीज को कम कर देगा, एंड दिस रिडक्शन इन द एक्टिविटी फॉर अडेप्टेशन इज नोन एज रिडक्टिव अडेप्टेशन. उसमें होगा क्या, सारे सिस्टम स्लो डाउन होएंगे, दे विल डू लेस वर्क फॉर टू अलाउ सर्वाइवल ऑन अ लिमिटेड कैलोरीज, इनसफिशियंट कैलोरीज या कार्बोहाइड्रेट्स जो है जब मिलेंगे डाइट में, तो फैट विल बी यूटिलाइज फॉर द प्रोडक्शन ऑफ एनर्जी. व्हेन फैट इज ऑलमोस्ट यूटिलाइज, देन प्रोटीन फ्रॉम द मसल विल बी मोबिलाइज फॉर द प्रोडक्शन ऑफ एनर्जी. एंड वेरियस फिजियोलॉजिकल एंड मेटाबोलिक चेंजेस अकर टू कंजर्व एनर्जी इन अ ऑर्डरली मैनर, एंड दिस इज नोन एज रिडक्टिव अडेप्टेशन. In this reductive adaptation, there will be reduced physical activity, body will stop its growth, basal metabolic rate will be reduced, there will be slowing down of sodium potassium pumps, which will further result in electrolyte imbalance in cell and in blood, and various responses to infections and inflammation are reduced. So, inflammatory changes and immune responses bhi aise bachche mein nahi honge. देन कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगी इस चीज़ की, तो वेरियस ऑर्गन्स में जो रिडक्टिव अडेप्टेशन है, तो वेरियस ऑर्गन में क्या कॉन्सिक्वेंसेज होंगी जिस कारण से जो फिजिकल फाइंडिंग्स या बायोकेमिकल फाइंडिंग्स मिलेंगी हमको और जो हमको ट्रीट करनी है, इसलिए हमको ये जानना जरूरी है. तो लीवर में जो है रिड्यूस्ड ग्लूकोज प्रोडक्शन होगी, देर विल बी हाई रिस्क ऑफ हाइपोग्लाइसीमिया एंड हाइपोग्लाइसीमिया विल रिजल्ट इन हाइपोथर्मिया. तो जो सैम की ट्रीटमेंट में आएगा, फर्स्ट स्टेप ही ट्रीटमेंट ऑफ हाइपोग्लाइसीमिया और फिर हाइपोथर्मिया की मैनेजमेंट जो है हमारे को करनी होती है. रिड्यूस्ड एक्सक्रीशन ऑफ वेरियस एक्सेस डाइटरी प्रोटीन्स और टॉक्सिन्स, दिस विल लिमिट प्रोटीन ड्यूरिंग रिफीडिंग, क्योंकि लीवर मेटाबोलाइज करने के लिए स्लो डाउन है, वो डाइटरी प्रोटीन्स को एक्सक्रीट आउट या उसको मेटाबोलाइज नहीं कर पाता, इसलिए जो सैम के फर्स्ट पार्ट में रिहेबिलिटेशन हम करते हैं, स्टेबलाइजेशन जब करते हैं, तो उसमें प्रोटीन जो है रिफीडिंग में लो प्रोटीन देते हैं, शुरुआत में लिमिटेड प्रोटीन जो है दी जाती है. किडनी में बात करें तो किडनी देयर इज रिड्यूस्ड एक्सक्रीशन ऑफ फ्लूइड एंड पोटासियम सॉरी सोडियम एंड देयर इज एक्सेस सोडियम एंड फ्लूइड रिटेन्ड इन द बॉडी. एंड इफ वी गिव और सैम चाइल्ड फ्लूइड एंड सोडियम इन एक्सेस, इट कैन रिजल्ट इन फ्लूइड ओवरलोड ड्यूरिंग ट्रीटमेंट. Heart becomes smaller and weaker with reduced output, and a fluid overload during refeeding or during stabilization can result in heart failure. तो ये चीजें हमको इसलिए भी जाननी है कि हमको ट्रीटमेंट के दौरान क्या क्या ध्यान रखना है, कि हमको सोडियम जो ज़्यादा सोडियम नहीं देना है इनिशियल स्टेज में, फ्लूड ज़्यादा नहीं, वो कार्डियक फेल्योर की तरफ ले जाएगा बच्चे को. GIT में देखेंगे तो एसिड सिक्रेशन इज स्लो एंड एंजाइम प्रोडक्शन और एंजाइम जो कम होंगे GIT में, विलाइज गेट फ्लैटेंड एंड देर विल बी रिड्यूस्ड मोटिलिटी ऑफ द GIT, विच
increases the possibility of bacterial growth in GIT. Cellular electrolyte balance dekhenge to increased potassium inside the cell and reduced increased sodium inside the cell and reduced potassium due to reduced and poorly active sodium potassium pump jo hai. And care should be taken during rehabilitation as such replenishment of sodium potassium and magnesium is required during rehabilitation and avoid excess sodium क्योंकि जो सोडियम जैसे हम रिहैबिलिटेशन करते हैं एनर्जी मिलती है सेल को तो सेल जो है सोडियम जो सेल के अंदर चला गया वो बाहर आएगा एज सच और बाहर से अगर हम सोडियम देंगे तो ओवरलोड हो जाएगा और पोटासियम जो बाहर आया वो इंटरनलाइज होगा तो पोटासियम जो डिप्लीट होगा ब्लड से या एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूड से तो हाइपोकैलीमिया के चांसेस बढ़ जाएंगे मसल्स में देखें तो रिड्यूस्ड मास होगा विद लॉस ऑफ इंट्रासेलुलर न्यूट्रिएंट्स एंड स्मॉल ग्लाइकोजन रिजर्व तो मसल के पास अपना रिजर्व नहीं रहेगा एक्टिविटी रिड्यूस्ड हो जाएंगी आरबीसी काउंट विल आल्सो बी रिड्यूस्ड रिजल्टिंग इन फ्री आयरन इंक्रीज रिस्क ऑफ इन्फेक्शन ऐसा सच आयरन जो है फ्री रेडिकल लोड बढ़ाता है और फ्री रेडिकल जो है इन्फेक्शन के लिए प्रोन करते हैं तो आरबीसी काउंट रिड्यूस होने के कारण आयरन जो बॉडी में रिलीज होता है वो इन्फेक्शन के रिस्क को बढ़ाता है इसलिए आयरन फर्स्ट जो स्टेबलाइजेशन फेज होता है एसएम की ट्रीटमेंट में उसमें आयरन नहीं दिया जाता है डायग्नोस्टिक वर्कअप में जो है कंप्लीट हिस्ट्री विद एग्जामिनेशन शुड बी परफॉर्म टू आइडेंटिफाई वेरियस कॉजेज की क्या कॉज है इसको सैम प्रोडक्शन या सीबी एक्यूट माल न्यूट्रिशन क्यों हुआ है क्या क्या कॉम्प्लिकेशन है डिसइलेक्ट्रोलेमिया है या कोई और भी कॉम्प्लिकेशन हैं उनको आइडेंटिफाई करने के लिए डिसाइडिंग द लेवल ऑफ ट्रीटमेंट की कम्युनिटी बेस्ड ट्रीटमेंट करना है अपने को या फैसिलिटी बेस्ड करना है एडमिट करके ट्रीटमेंट करना है या कम्युनिटी बेस्ड करना है ओपीडी बेस्ड करना है देन एमरजेंसी साइंस मस्ट बी आइडेंटिफाइड कुछ एमरजेंसी साइंस हैं जिनको देख के हम जो है बच्चे को फैसिलिटी बेस्ड ट्रीटमेंट मस्ट हो जाता है और उन एमरजेंसी साइंस में बच्चा अगर ब्रीद नहीं कर रहा है या रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस में है बच्चे को कन्वल्जन्स आ रहे हैं या कोमा में है अनकॉन्सियस है बच्चा शॉक की कंडीशन में है या फिर सीवियर डिहाइड्रेशन के फीचर्स हैं तो वो सारे जो है इमरजेंसी साइंस हैं और इन साइंस में हमको हिस्ट्री एग्जामिनेशन में भी नहीं जाना हमको पहले बच्चे को उन इमरजेंसी साइंस को ट्रीट करने के लिए जो है पहले ट्रीटमेंट करना पड़ेगा देन वी विल गो फर्दर फॉर द एग्जामिनेशन और जो भी हिस्ट्री टेकिंग है सम इन्वेस्टिगेशन में भी रिक्वायर्ड टू आइडेंटिफाई वेरियस न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी जो कोमॉर्बिड या रहती हैं न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी जैसे विटामिन ए डेफिशिएंसी है या और भी डेफिशिएंसीज हैं तो उनके लिए हमको इन्वेस्टिगेशन करानी पड़ सकती हैं और इन्फेक्शन कितना उसके लिए भी हमको इन्वेस्टिगेशन की जरूरत पड़ सकती है तो हिस्ट्री में जो मेन पॉइंट्स हमने कवर करने हैं ड्यूरेशन ऑफ सिकनेस कितने दिनों से बच्चा जो है कमजोर हो गया है एक्टिविटी रिड्यूस्ड है एपेटाइट नहीं है या क्या क्या जो जो भी सिम्टम्स हैं वो कितने दिन से हैं यूजली जो जो कॉमन सिम्टम्स होते हैं वो फीवर वॉमिटिंग लूज स्टूल कफ है उनकी ड्यूरेशन उनकी फ्रिक्वेंसी भी असेस करना है कि वो माल न्यूट्रिशन के बाद शुरू हुए हैं या माल न्यूट्रिशन होने के कारण शुरू हुआ है कि रिकरेंट डायरिया है परसिस्टेंट डायरिया है तो क्या वो माल न्यूट्रिशन तो नहीं रिजल्ट कर रहा है देन डाइटरी हिस्ट्री की कितना फूड या फ्रूट्स कितना ले रहा है वो इम्पोर्टेंट है कि उससे हमको आइडिया होगा कि स्टारवेशन तो नहीं हो रही है बच्चे को ब्रेस्ट फीडिंग कितने दिन कराया इनिशियल ब्रेस्ट फीड कराया गया 6 मंथ तक एक्सक्लूसिव कराया नहीं कराया कब कॉम्प्लीमेंट्री फीड शुरू किए उसका टाइम क्या था कितने कौन से मंथ में शुरू हुए किस क्वालिटी के फूड दिए गए क्या फूड देते थे और किस क्वांटिटी में देते थे दैट विल आल्सो गिव एन आइडिया अबाउट एनर्जी इनटेक ऑफ दैट पर्टिकुलर चाइल्ड देन कुछ इन्फेक्शन जो है प्रेसिपिटेट करते हैं माल न्यूट्रिशन हल्का सा बॉर्डर लाइन माल न्यूट्रिशन है और उनमें कुछ इन्फेक्शन जैसे मीजल्स है या ट्यूबरकुलोसिस है वो प्रेसिपिटेट करते हैं तो इनकी हिस्ट्री भी इंपॉर्टेंट हो जाती है देन फैमिली हिस्ट्री फॉर हेल्थ की हेल्दी है फैमिली मेम्बर्स उनकी सोशो इकोनॉमिक कंडीशन क्या है बच्चे का इम्यूनाइजेशन स्टेटस जानने की हिस्ट्री भी जो है लेनी है कि वैक्सीनेशन हुआ है उसका कि नहीं हुआ है देन एग्जामिनेशन में बात करें तो जो डायग्नोस्टिक है जो हम वेट फॉर हाइट देखेंगे तो हाइट वेट हमको लेना है मिड अप आर्म सरकमफेरेंस एंथ्रोपोमेट्रिक मेजरमेंट में तीन बेसिक हमको करना है
जहाँ फिजिकल एग्जामिनेशन में सेंसोरियम बच्चा जो है अलर्ट है नहीं है, पिटिंग एडिमा तो नहीं है, पैलर एनीमिया के लिए डिहाइड्रेशन के साइन जैसे स्किन टर्गर, म्यूकोजा ड्राई है, संकन आइज। यूजली डिहाइड्रेशन इज वेरी टफ टू डिटरमाइन इन सीवियरली मालनरिश्ड चिल्ड्रन जो है, क्योंकि उनकी ऐसी अच्छी संकन आइज होती हैं, ड्राई रफ स्किन होती है, तो उनमें स्किन टर्गर ऐसी लूज हुई होती है, तो वहाँ पे डिहाइड्रेशन में भी ओवर डायग्नोज्ड और फ्लूड ज़्यादा देने से उनको कार्डियक फेल्यूर में जा सकते हैं। तो डिहाइड्रेशन बड़े ध्यान से उसमें असेस करनी पड़ेगी। देन साइंस ऑफ विटामिन डेफिशिएंसी लाइक विटामिन ए डेफिशिएंसी के जेरोप्थैल्मिया, कॉर्नियल अल्सर, बाइट्रॉट स्पॉट, स्किन चेंजेस, डर्माटोसिस जैसे क्वाशियर कोर में होते हैं, बात करी थी मैंने लास्ट लेक्चर में। देन लोकलाइज साइंस ऑफ इन्फेक्शन लाइक CSOM है, तो ईयर में फर्स्ट डिस्चार्ज आ रहा है, स्किन में कोई स्ट्रेप्टोकोकल इन्फेक्शन है, थ्रोट का, लंग्स का कोई इन्फेक्शन है, वाइटल्स देखने हैं, जो भी वाइटल्स हैं जिसमें कैपिलरी रिफिल टाइम फॉर असेसमेंट ऑफ द शॉक इज वेरी इंपॉर्टेंट, टेम्परेचर फॉर हाइपोथर्मिया, बहुत असेंशियल फीचर्स हैं, रेस्पिरेटरी रेट, निमोनिया तो नहीं है बच्चे में तो उसके लिए जो है, और पल्स रेट सच जो है, फीवर और इन चीज़ों को देखने के लिए। देन सिस्टमिक एग्जामिनेशन में चेस्ट शुड बी एग्जामिन फॉर एनी साइन ऑफ रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन, जिसमें टैकीपनिया या एडिड हार्ट साउंड, एडिड लंग साउंड होंगे। देन हार्ट शुड बी ऑस्कल्टेटरी फॉर वेरियस मर्मर्स, चाहे वो हिमिक मर्मर्स एनीमिया के कारण हों या कोई और मर्मर्स हैं फ्लूड ओवरलोड के कारण। देन एब्डोमेन शुड बी एग्जामिन फॉर हेपेटोमेगाली या साइंस ऑफ माल एब्जॉर्प्शन सिंड्रोम। CNS शुड बी एग्जामिन फॉर सेंसोरियम, साइंस ऑफ मेनिंजियल इरिटेशन और देर में भी हाइपरटोनिया, जैसे सेरेब्रल पाल्सी का चाइल्ड है तो वो भी मालनरिश्ड हो सकते हैं क्योंकि उनको फीडिंग डिफिकल्टीज होती हैं। इन्वेस्टिगेशंस में रूटीन इन्वेस्टिगेशंस इंक्लूड ब्लड ग्लूकोज, हाइपोग्लाइसीमिया के चांसेस बहुत हाई होते हैं ऐसे बच्चों में, ब्लड ग्लूकोज बहुत असेंशियल है, सीरम इलेक्ट्रोलाइट्स, ब्लड काउंट खासकर HB के लिए, देन LFT लिवर फंक्शन टेस्ट जो है कराने चाहिए, रूटीन में है। इन्फेक्शन असेस करने के लिए हम TLC DLC यूरिन का रूटीन माइक्रोस्कोपिक, चेस्ट एक्सरे फॉर चेस्ट इन्फेक्शन, यूरिन और ब्लड कल्चर फॉर इन्फेक्शन, देन मॉन्टोस फॉर ट्यूबरक्लोसिस, पैरोल्स स्मीयर फॉर मलेरिया जनरल पैरासाइट के लिए हम करा सकते हैं। देन अदर स्पेसिफिक इन्वेस्टिगेशन मे बी डन बाई क्लिनिकल एग्जामिनेशन से, अगर हमको कुछ क्लू मिल रहे हैं जैसे इफ वी आर सस्पेक्टिंग माल एब्जॉर्प्शन और सीलिएक डिजीज, देन वी कैन गो फॉर एंटी टीटीजी IgE एंटीबॉडीज। तो इस तरीके से वो क्लिनिकल केस टू केस वेरी कर सकता है कि कोई सेकेंडरी कॉज है सीवियर एक्यूट माल न्यूट्रिशन का, उसको आइडेंटिफाई करने के लिए कुछ इन्वेस्टिगेशन हम करा सकते हैं। तो इस तरीके से हम असेस करेंगे एंड जो कॉज है कॉज को आइडेंटिफाई करके कॉज को ट्रीट करेंगे, बट जो अब बहुत -3 से नीचे उसका वेट जा रहा है उसकी मैनेजमेंट जरूरी है। तो जो मैनेजमेंट है दैट कैन बी डन ऑन टू लेवल्स डिपेंडिंग अपॉन द प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ हेपेटाइट एंड और कॉम्प्लिकेशन, कि हेपेटाइट सही है और कॉम्प्लिकेशंस नहीं है तो वी विल गो फॉर कम्युनिटी बेस्ड केयर, और मोस्ट ऑफ द चिल्ड्रन रिक्वायर ओनली कम्युनिटी बेस्ड केयर, दे डू नॉट रिक्वायर हॉस्पिटलाइजेशन। 85 to 90% ऑफ द चिल्ड्रन हैव गुड एपेटाइट एंड विद द एब्सेंस ऑफ कॉम्प्लिकेशन दे मे बी ट्रीटेड इन OPD सेटिंग। तो उनको घर में ही जो है स्पेसिफिक फूड दे दिया जाएगा खिलाने के लिए एंड फॉलोअप में उनको असेस करते रहेंगे। देन सम चिल्ड्रन विद कॉम्प्लिकेशन और हु आर नॉट एबल टू फीड बाई देम सेल्व और वो आर हैविंग वेरी पुअर एपेटाइट, जिनको फीड करना मुश्किल है, या इमरजेंसी साइंस की जिनकी हमने बात करी थी, उन सबको हम फैसिलिटी बेस्ड केयर में लेंगे। तो फैसिलिटी बेस्ड केयर की हम इंडिकेशंस की आगे फिर से बात करेंगे। पहले कम्युनिटी बेस्ड केयर क्या होगी, कम्युनिटी लेवल केयर क्या होगी। तो वर्णी जो थोड़े से बच्चे हैं उनको फैसिलिटी बेस्ड केयर चाहिए होती है, अदरवाइज मोस्ट ऑफ द चिल्ड्रन विद सीवियर एक्यूट माल न्यूट्रिशन कैन बी ट्रीटेड एट होम। जब कोई कॉम्प्लिकेशन, मेडिकल कॉम्प्लिकेशन नहीं है एंड चाइल्ड हैव गुड एपेटाइट एंड ही इज मोर देन 6 month ऑफ द एज, वी कैन ट्रीट हिम विद द स्टैंडर्ड डोज ऑफ रेडी टू यूज थेरेप्यूटिक फूड दैट इज नोन एज RUTF।
तो रफ्स जो है रेडी टू यूज थर्ड पार्टी फूड से जो है हम उसको ट्रीट करेंगे. इन एडिशन टू द प्रोविजन ऑफ दिस रेडी टू यूज थर्ड पार्टी फूड, चिल्ड्रन शुड ऑल्सो रिसीव शॉर्ट कोर्स ऑफ बेसिक ओरल मेडिकेशन टू ट्रीट इन्फेक्शन. यूजली सीवियर एक्यूट मालन्यूट्रिशन ऑलवेज विल हैव सम इन्फेक्शन, एंड जो हमको ओरल मेडिकेशन एंटीबायोटिक्स हमको देनी है उसके इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए. एंड देर शुड बी रेगुलर फॉलोअप एट लीस्ट वीकली और टू वीकली टू असेस द कंडीशन ऑफ द चाइल्ड बाय स्किल्ड हेल्थ वर्कर और बाय डॉक्टर. रेडी टू यूज थेरेप्यूटिक फूड्स हैव अ सिमिलर न्यूट्रिएंट कंपोजिशन. बेसिकली है क्या है, जो F100 हम यूज करते हैं फैसिलिटी बेस्ड केयर में, F100 दो तरह के फूड्स हम जो है फैसिलिटी बेस्ड केयर में करते हैं, F75 और F100. तो RUTF इज बेसिकली हैविंग सिमिलर न्यूट्रिएंट कंपोजिशन टू द F100, बट अनलाइक F100 इट इज नॉट वाटर बेस्ड. उसमें पानी नहीं पड़ता है, पानी का वेस्ट नहीं है, जिसके कारण जो है वो बैक्टीरियल कॉन्टेमिनेशन से हम बचा सकते हैं उसको, और उसको रेफ्रिजरेट करने की जरूरत नहीं है, उसको रखने के लिए कोई फ्रिज की आवश्यकता नहीं है, इसलिए उसको कम्युनिटी बेस्ड ट्रीटमेंट प्लान में हम दे सकते हैं. कंपोजिशन में अगर देखें रेडी टू यूज थेरेप्यूटिक फूड्स में, तो यूजली इंडिया में अवेलेबल नहीं है, तो कम्युनिटी में जो है बनाने के लिए कुछ चीज़ें बताई जा सकती हैं, बट ऐसा चीज़ का अगर देखें हम क्या क्या पड़ा होता, तो यूजली मिल्क ड्राइव्ड प्रोटीन होती हैं इसमें, और फुल फैट मिल्क जो है 30% जो इसका रहेगा उससे होगा, शुगर 28%, वेजिटेबल ऑयल 15, और पीनट मूंगफली जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट उसमें पार्ट प्ले करता है, और 25% रहता है उसका पार्ट जो टोटल में से है. देन मिनरल विटामिन मिक्स जो है 1.6% उसका रहेगा. कितने अमाउंट में देना है, तो यूजली वेट के हिसाब से, कि बच्चे का वेट 3 से 5, 3 से ऊपर है 5 तक है, तो उसमें 105 to 130 grams पर डे चलेंगे. इसी तरीके से जो हम एज के हिसाब से, सॉरी वेट के हिसाब से हम उसकी डोज जो है कैलकुलेट करते हैं पर डे की, और उतना जो है उसको देना है इन एडिशन टू ब्रेस्ट फीडिंग. ये चीज़ क्या दे रहे हैं हम, रट रट के दौरान हम क्या दे सकते हैं, जो रेडी टू यूज थेरेप्यूटिक फूड है ये तो एड ऑन है, इसके अलावा ब्रेस्ट फीडिंग शुड बी कंटिन्यूड. अगर ब्रेस्ट फीडिंग करा रहे हैं बच्चे को, मदर लैक्टेट करा रही है, तो ब्रेस्ट फीडिंग शुड बी कंटिन्यूड. और अगर बच्चे को डायरिया नहीं है, तो होम मेड फूड्स जिसमें बच्चा इंटरेस्टेड है, दिस शुड ऑल्सो बी कंटिन्यूड इन एडिशन टू दिस रट फूड. देन फैसिलिटी बेस्ड केयर की बात करें, तो कम्युनिटी बेस्ड में तो बेसिकली हमने एक पर्टिकुलर टाइप ऑफ फूड दे दिया, प्रोवाइड कर दिया, उसकी क्वांटिटी बता दी कितना आपने रोज का रोज देना है, और एक हफ्ता 15 दिन में आके दोबारा जो है चेकअप कराना है. उस दौरान हम जो है बच्चे को रीअसेस करेंगे और फूड उसको जो है प्रोवाइड कराएंगे. फैसिलिटी लेवल केयर, जब जब बच्चे की जो है कम्युनिटी लेवल केयर नहीं कर सकते हम, तो उसको एडमिट करके केयर करेंगे, और उसकी इंडिकेशंस क्या है, व्हेन एज इज लेस देन 6 मंथ्स, देयर इज प्रेजेंस ऑफ इमरजेंसी साइन जिनकी हमने पहले बात करी, हाइपोथर्मिया है, लेस देन 35 डिग्री सेंटीग्रेड उसका टेम्परेचर है, प्रेजेंस ऑफ एडिमा है, परसिस्टेंट वॉमिटिंग है तो फीड नहीं कर सकता है, वेरी वीक है, पैथेटिक है, फीवर है मतलब इन्फेक्टिव है अभी, फास्ट ब्रीदिंग, चेस्ट इंड्रॉइंग, निमोनिया के साइंस हैं, या स्किन और आई के लीजन्स हैं, डायरिया विद डिहाइड्रेशन है, सीवियर एनीमिया है, ब्लीडिंग टेंडेंसीज हैं, या सिस्टेमिक इन्फेक्शन या कॉम्प्लिकेशंस के साइंस, क्लिनिकल साइंस हैं, या कम्युनिटी बेस्ड केयर अनअवेलेबल है, मदर केयर नहीं कर सकती है, फैमिली सपोर्ट सिस्टम नहीं है, देन उसको भी एडमिट करना पड़ेगा, और या तो कम्युनिटी बेस्ड केयर पे जो है उसका वेट इम्प्रूव नहीं हो रहा है, या वेट लॉस हो गया पिछली बार से, तब भी हम उसको एडमिट करके ट्रीट करेंगे. और फैसिलिटी लेवल केयर जो है WHO ने 10 स्टेप रिकमेंड किए हैं, जिनको ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, और ये चार्ट जो है सभी को ध्यान में रखना है. तो ये बेसिकली इसमें 2 फेज केयर है,
कि फर्स्ट फेज में जो है हम स्टेबल करते हैं उसकी जो भी बेसिक मेटाबॉलिक डिरेंजमेंट हुई है, इलेक्ट्रोलाइट इम्बेलेंस हुआ है, वो सारे हमने स्टेबलाइज करने हैं फर्स्ट 7 डेज में, जिसमें भी दो दो दिन फर्स्ट 2 डेज में सेपरेट पार्ट है और 3 to 7 डे अलग है। देन रिहेबिलिटेशन है, तो 7 दिन तक बच्चा स्टेबल हो जाएगा, उसके बाद हमने जो है कुछ स्टेप्स लेने हैं रिहेबिलिटेशन के, तो एक एक स्टेप की बात करेंगे। बट फर्स्ट जो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट है, पहले 2 दिन में हमको हाइपोग्लाइसीमिया करेक्ट करना है, उसको हाइपोथर्मिया से बाहर ले आना है और डिहाइड्रेशन उसकी करेक्ट कर लेनी है। देन 3 to 7 डेज में उसका इलेक्ट्रोलाइट इम्बेलेंस तो लगातार उसका रिहेबिलिटेशन दौरान भी ट्रीट होता रहेगा। इन्फेक्शन को ट्रीट कर देना है पहले 1 हफ्ते में और प्रिवेंट करना है फर्दर कोई इन्फेक्शन हॉस्पिटल एक्वायर्ड ना हो जाए। देन माइक्रो न्यूट्रिएंट डेफिशिएंसी करेक्ट करनी है थ्रू आउट द रिहेबिलिटेशन फेज, बट फर्स्ट वीक में विदाउट आयरन एंड सेकेंड वीक ऑनवर्ड्स विद आयरन। कॉशियस फीडिंग फीडिंग के लिए इम्पोर्टेंट है, पहले 1 हफ्ते में जो F75 देते हैं, लो एनर्जी या लो प्रोटीन वाला फूड देते हैं। देन रिहेबिलिटेशन में हाई एनर्जी हाई प्रोटीन वाला फूड देते हैं, जिसमें कि 100 किलो कैलोरीज जो हैं पड़ी रहें पर 100 ग्राम्स में, यहाँ पे 75 किलो कैलोरीज रहेंगी। तो कॉशियस फीडिंग, स्टार्टिंग में कॉशियस फीडिंग करनी है क्योंकि रीफीडिंग सिंड्रोम्स हो जाते हैं। देन अचीव कैचअप ग्रोथ, तो F100 जो है कैचअप ग्रोथ के लिए, रीबिल्ड करने के लिए है फूड। देन सेंसरी स्टिमुलेशन जरूरी है एंड फॉलोअप एंड रिकवरी जो है सेकेंड वीक्स ऑनवर्ड जो है फॉलोअप और डिस्चार्ज प्लान कर सकते हैं। तो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट है हाइपोग्लाइसीमिया को ट्रीट करना है। हाइपोग्लाइसीमिया से बच्चों में कितने ब्लड लेवल पे बोलेंगे, व्हेन ब्लड शुगर लेवल इज लेस देन 54 mg/dL। हाइपोग्लाइसीमिया के कारण ऐसे बच्चे यूजली जो लिथार्जिक होंगे, लिम्प होंगे, अनकॉन्शियस हो जाएंगे और मोस्ट ऑफ द टाइम दे आर हाइपोथर्मिक एज वेल। जो हाइपोथर्मिया के बेसिक साइंस हमको हेल्दी बच्चों में या बड़ों में मिलते हैं, जैसे स्वेटिंग, फोरहेड पे स्वेटिंग होगी या एकदम से सडन पैलर हो जाएगा, इस तरीके के साइंस मालनरिश्ड सीवियर मालनरिश्ड बच्चों में नहीं मिलेंगे। तो उसमें मैनेजमेंट कैसे करना है, अगर बच्चा कॉन्शियस है, ओरली इनटेक कर सकता है, देन उसको 50 ml ऑफ द 10% ग्लूकोज या सुक्रोज हम ओरली देंगे थ्रू एनजी ट्यूब। फीड नहीं कर पा रहा है तो एनजी ट्यूब से या ओरली हम जो है प्रोवाइड कराएंगे उसको। एंड इट इज फॉलोड बाई F75, जो फॉर्मूला 75 वाला हमारा फीड है, उसको स्टार्टर फीड भी बोलते हैं। स्टार्टर फीड को हम जो है एवरी 30 मिनट्स देंगे फॉर फर्स्ट 2 आवर्स, देन दो दो घंटे पे, मतलब 24 घंटे में 12 फीड्स हम देते हैं। बट हाइपोग्लाइसीमिक बच्चों में फर्स्ट 2 आवर्स में एवरी 30 मिनट्स हमने फर्स्ट 2 आवर्स की डोज जो है 4 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करके एवरी 30 मिनट्स देना है। बट पहला एंड फॉरमोस्ट काम है एनजी ट्यूब इंसर्ट करके उसको 50 ml ऑफ द 10% ग्लूकोज हमने प्रोवाइड कराना है। अगर बच्चा अनकॉन्सियस है तो इमरजेंसी ट्रीटमेंट चाहिए, त्वरित ट्रीटमेंट चाहिए, तो आईवी लाइन से हम जो है उसको 10% ग्लूकोज देंगे इन अ डोज ऑफ 5 ml/kg। तो 8 8 किलो का बच्चा है तो हमने 40 ml 10% ग्लूकोज देना है उसको आईवी एज ए बोलस। देन अदर ट्रीटमेंट जो है फिर वही करेंगे कि उसके बाद एनजी ट्यूब डाल के उसको 50 ml 10% ग्लूकोज देंगे और उसके बाद F75 हम 30 मिनट्स में 2 आवर तक देंगे, उसके बाद 2 आवर ले लेंगे। हाइपोथर्मिया भी बहुत कॉमन है, तो सेकंड पॉइंट जो है WHO के 10 पॉइंट प्रोग्राम है ये SAM के लिए, ट्रीटमेंट फैसिलिटी बेस्ड केयर के लिए। तो हाइपोथर्मिया में हाइपोथर्मिया कब बोलेंगे, व्हेन एक्सिलरी टेम्परेचर लेस देन 35 डिग्री सेंटीग्रेड एंड रेक्टल टेम्परेचर लेस देन 35.5 डिग्री, एंड इट इज मोस्टली एसोसिएटेड विद हाइपोग्लाइसीमिया एंड एज इज अ रिजल्ट ऑफ सिस्टमिक इन्फेक्शन। तो हाइपोथर्मिया यूजली जो है सिस्टमिक इन्फेक्शन की रिजल्ट होता है, फीवर लेस कॉमन होता है क्योंकि इन्फ्लामेटरी रिस्पॉन्स जो है शट डाउन होता है उनमें, तो हाइपोथर्मिया की तरफ यूजली इन्फेक्शन के बाद ऐसे बच्चे जाते हैं। और उनकी ट्रीटमेंट के लिए जो है एक्टिव रिवार्मिंग करनी है, और एक्टिव रिवार्मिंग अगर मदर है, मदर प्रोवाइड कर सकती है, तो कंगारू मदर केयर जो हमने न्यूनाटोलॉजी में बात करी थी वो प्रोवाइड करानी है।
या हम प्रोवाइड करा सकते हैं कि ओवर हेड जो रेडिएंट वार्मर्स हमने न्यूमेटोलॉजी में यूज़ करते हैं, वैसे ही वार्मर के नीचे जो हम उसको लेटाएं, और अगर सीवियर हाइपोथर्मिया है, टेम्परेचर लेस देन 32 डिग्री सेंटीग्रेड आ रहा है, देन वार्म ह्यूमिडिफाइड ऑक्सीजन और 10% ग्लूकोज बोलस जो है हम उसको देंगे। थर्ड जो चीज है वो है डिहाइड्रेशन, हेडिंग गलत हो गया, डिहाइड्रेशन को हमने जो है यहाँ पे ट्रीट करना है, ट्रीट एंड प्रिवेंट डिहाइड्रेशन। तो यूजली डिहाइड्रेशन इज मिसडायग्नोज्ड और इनएडिक्वेटली मैनेज्ड, एंड दिस मिसडायग्नोसिस और इनएडिक्वेट मैनेजमेंट ऑफ डिहाइड्रेशन इज वन ऑफ द कॉमनेस्ट कॉज ऑफ डेथ इन सीवियर एक्यूट मालन्यूट्रिशन। तो डिहाइड्रेशन असेस करना एक सीवियर एक्यूट मालनरिश चाइल्ड में, अच्छे अच्छे पीडियाट्रिशियन भी उसमें फेल हो सकते हैं, तो उसको असेस करना, करेक्टली असेस करना और करेक्टली उसको करेक्ट करना इज अ टफ टास्क। यूजली रहता क्या है, सोडियम ओवरलोड ड्यू टू ओवर एंथुसियास्टिक करेक्शन एंड रिलीज ऑफ सोडियम फ्रॉम सेल्स आफ्टर स्टार्टर डाइट इंट्रोडक्शन जो है होता है उसमें, कि आपने सोडियम रिच फ्लूड दे दिया और वहां से जैसी एनर्जी मिली बेबी को तो सोडियम सेल से रिलीज हुआ, तो हाइपरनेट्रीमिया, हाइपरनेट्रीमिक प्रॉब्लम्स जो है उसमें आने लग जाएंगी या फ्लूड ओवरलोड हो जाएगा। तो करेक्शन कैसे करना है, आफ्टर करेक्ट डायग्नोसिस ऑफ डिहाइड्रेशन इट शुड बी मैनेज्ड विद 5 ml/kg ऑफ द ओआरएस थ्रू ओरल और एनजी ट्यूब, ओरल रूट से या एनजी ट्यूब के सहारे हम जो है 5 ml/kg ओआरएस देना है एवरी 30 मिनट्स फॉर फर्स्ट 2 आवर्स। तो 4 डोजेस हमने देनी है उसको 2 घंटे तक 5 ml/kg की। देन उसके बाद आफ्टर फर्स्ट 2 आवर्स ओआरएस इज गिवन एवरी अल्टरनेट, एक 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 घंटा छोड़ के जो हम 5 to 10 ml के डोज में देना है। इस दौरान हमको मॉनिटर करते रहना है कि बहुत ज़्यादा वेट गेन तो नहीं होगा, वेट गेन हो गया तो फ्लूड ओवरलोड हो रहा है, पल्स रेट रेस्पिरेटरी रेट में अल्टरेशन तो नहीं हो रहा, CCF में या पल्मोनरी एडिमा में तो नहीं जा रहा है बच्चा, या साइन ऑफ ओवर हाइड्रेशन जो है हम देखेंगे उसमें। और रिहाइड्रेशन के लिए बेस्ट है रेसोमाल, रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन माल न्यूट्रिशन जो है यूज होना चाहिए, अगर कमर्शियली अवेलेबल है तो रेसोमाल इज रिकमेंडेड फॉर सैम चिल्ड्रन, और अगर नहीं मिलता है तो लो ऑस्मोलैरिटी ओआरएस जो अब स्टैंडर्ड ओआरएस हो गया है इज इंडिकेटेड इन केसेस ऑफ कॉलरा प्रोफ्यूज वाटरी डायरिया। अगर रेसो बेस्ट है रेसोमाल ही यूज करना है, और डायरिया या प्रोफ्यूज डायरिया कॉलरा है ऐसे बच्चों में जो डिहाइड्रेटेड हैं ऑलरेडी, तो वहां पे ओआरएस लो ऑस्मोलैरिटी हम यूज कर सकते हैं। तो ये कंपोजिशंस हैं, देख लेनी है आपने कि क्या क्या अल्टर्ड है इसमें, जो ऑस्मोलैरिटी है वो ज्यादा होती है और सोडियम जो है कम होगा। देखो सोडियम 45 है, बाकियों में जो स्टैंडर्ड ओआरएस था वो 90 है उसमें, और रिड्यूस्ड ऑस्मोलैरिटी ओआरएस में 75 है। पोटासियम यहाँ ज्यादा है, यहाँ पे हाइपोकैलेमिया के चांसेस माल न्यूट्रिशन में ज्यादा है, तो पोटासियम ज्यादा है, ग्लूकोज ज्यादा है, एनर्जी की ज्यादा रिक्वायरमेंट है, और कुछ माइक्रो न्यूट्रिएंट्स जो रिक्वायर्ड हैं इसमें माल न्यूट्रिशन में वो साथ में एड ऑन है, जिंक है, मैग्नीशियम और कॉपर है। तो रेसोमाल है, तो रेसोमाल में वो तो थी ऑस्मोलैरिटी के हिसाब से, यहाँ ग्राम्स के हिसाब से आप देख सकते हैं कि ये पहले ओआरएस जो आया करता था ये स्टैंडर्ड ओआरएस अभी का है, लो ऑस्मोलैरिटी ओआरएस और ये रेसोमाल है। तो रेसोमाल में सोडियम क्लोराइड जो है सबसे कम है, 1.75 है, और उसमें सुक्रोज एक्स्ट्रा होता है, ग्लूकोज तो होता ही है बट सुक्रोज उसमें 25 ग्राम्स एक्स्ट्रा होता है, और एक्स्ट्रा क्या होता है, जिंक मैग्नीशियम एंड कॉपर, और पोटासियम जो है जो स्टैंडर्ड ओ आर एस है उससे ज्यादा होता है, क्योंकि हाइपोकैलेमिया में रहते हैं ऐसे बच्चे। देन डिहाइड्रेशन के साथ साथ शॉक हो सकता है, तो शॉक के साइंस कैसे असेस करने हैं, कि उसकी जो कैपिलरी रिफिल टाइम है इट इज मोर देन 3 सेकेंड एंड पेरिफेरी इज वेरी कोल्ड एंड पल्स इज वेरी वीक एंड फास्ट मोर देन 116 इन्फेंट और मोर देन 114 टॉडलर एंड प्री स्कूल चिल्ड्रन, और उसको ट्रीट करने के लिए जो है चार्ट फॉलो करते हैं कि उसमें आईवी लाइन इंसर्ट करके हम आईवी फ्लूड देंगे
first of all 15 ml per kg over 1 hour, mainly half of normal saline देंगे, normal saline NY2 जो है देंगे with 5% glucose या फिर रिंगर लैक्टेट, जो स्टैंडर्ड नॉर्मल फ्लाई नहीं लेंगे क्योंकि वो जो है हाइपरनेट्रीमिया कॉज कर सकता है. देन पल्स और ब्रीदिंग रेट मेजर करते रहना एट द स्टार्ट एंड एवरी 5 to 10 मिनट्स. इफ देयर इज इम्प्रूवमेंट इन पल्स रेट एंड रेस्पिरेटरी रेट तो सेम फ्लूड जो है रिपीट करना है हमने ओवर 1 आवर एंड देन स्विच टू ओरल और एनजी रिहाइड्रेशन विद ORS, जो स्टैंडर्ड हमने अभी पहले बात करी डिहाइड्रेशन में वो करना है. अगर इफ चाइल्ड फेल्स टू इम्प्रूव तो आफ्टर फर्स्ट 15 ml पर के जी आई वी फ्रूट, तो ये अज्यूम कर सकते हैं हम कि बेबी इज इन सेप्टिक शॉक, तो हम मेंटेनेंस फ्रूट्स देंगे और एंटीबायोटिक स्टार्ट करेंगे, साथ में डोपामिन जो शॉक की ट्रीटमेंट है वो हमको यहाँ पे सेप्टिक शॉक की ट्रीटमेंट करनी है. इफ चाइल्ड डिटीरियोरेट्स then we have to stop IV fluids and we have to reassess the condition of the child. तो शॉक की मैनेजमेंट बहुत हल्के में बात की हमने, टफ है उसमें ट्रीट करना शॉक की ट्रीटमेंट भी. देन इलेक्ट्रोलाइट इम्बेलेंस जो है उसको करेक्ट करना है, उसके लिए पोटासियम बहुत जरूरी है. पोटासियम जो है इन अ डोज ऑफ 3 to 4 mEq पर kg पर डे जो हमको एड ऑन देना है. पोटासियम के साथ साथ मैग्नीशियम जरूरी है और मैग्नीशियम इन द फॉर्म ऑफ मैग्नीशियम सल्फेट 50% देना है वंस डेली इन फर्स्ट डोज जो है उसकी IM जाएगी 0.3 ml पर kg और मैक्सिमम जो डोज होगी वो अप टू 2 ml होगी ऑन डे वन. एंड उसके बाद जो हम उसको ओरली उसी डोज में 0.2 to 0.3 ml पर kg जो है दे सकते हैं, बट विद फीड्स हम ओरली देंगे सेकेंड डे ऑनवर्ड्स. और पोटासियम मैग्नीशियम सप्लीमेंटेशन शुड बी कंटिन्यूड एटलीस्ट फॉर 2 वीक्स, तो 2 हफ्ते तक जो इलेक्ट्रोलाइट इम्बेलेंस को करेक्ट करने के लिए हम पोटासियम और मैग्नीशियम उसको देते रहें. देन यूजली ऑल द सैम बेबीज आर इन्फेक्टेड, हिडन इन्फेक्शन रहते ही हैं, तो वी हैव टू स्टार्ट ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स. ब्लड कल्चर के लिए भेज देंगे हम, देन वी कैन स्टार्ट एज एंटीबायोटिक्स. जो कल्चर की रिपोर्ट से पहले हम जो एंटीबायोटिक्स को स्टार्ट कर सकते हैं एंड देन एंटीबायोटिक थेरेपी विल बी गाइडेड बाय रिपोर्ट ऑफ द कल्चर. और इनिशियली अगर हमको ओरली देनी है, अनकॉम्प्लिकेटेड चिल्ड्रन है तो अमॉक्सिसिलिन इज प्रेफरेबल, और अगर एडमिटेड चिल्ड्रन है कॉम्प्लिकेटेड है देन एम्पिसिलिन विद थर्ड जनरेशन एम्पिसिलिन या फिर थर्ड जनरेशन स्पेलोस्पोरिन विद एमिनोग्लाइकोसाइड जो एमिकासिन जेंटामाइसिन के साथ हम स्टार्ट. Then various micronutrients हमने देने, step 6 है जो कि micronutrients भी day 1 से, ये सारी चीजें day 1 से चल रही हैं. micronutrients में iron जो है added करते हैं rehabilitation phase में after 2 days of the child on catcher formula, मतलब catcher formula जो हम F100 दे रहे हैं उसके 2 दिन तक अगर हमने दे दिया उसको, उसके बाद हमने जो आयरन शुरू करना है. बाकी चीजें हम जो है राइट फ्रॉम द फर्स्ट डे हम शुरू करेंगे, जैसे विटामिन ए देना है, देन अदर विटामिन सप्लीमेंट्स ए सी डी ई B12 ट्वाइस, डोज क्या रहेगी उनकी ट्वाइस, जो रिकमेंडेड डेली अलाउंस है उससे ट्वाइस डोज में देना है. फोलिक एसिड फर्स्ट डे 5 mg देना है, देन उसके बाद 1 mg पर डे देना है. जिंक जो है हमको 2 mg पर kg पर डे देना और कॉपर 0.3 mg पर kg पर डे. तो ये मोस्ट ऑफ द चीज़ें जो है इन कॉम्बिनेशन आएंगी या फूड में ही जो है उसमें जो हम स्टार्टर देंगे उसमें रहेंगी. देन स्टार्ट कॉशियस फीडिंग, फर्स्ट वी स्टार्ट कॉशियस फीडिंग देन वी गिव द कैचअप फीड्स. तो कॉशियस फीडिंग में क्यों कॉशियस बोलते हैं, क्योंकि रीफीडिंग सिंड्रोम्स के चांसेस होते हैं इलेक्ट्रोलाइट इम्बेलेंस और फ्लूड रिटेंशन के कारण. तो वी स्टार्ट विद द स्टार्टर डाइट दैट इज F75 इन अ डोज ऑफ 130 ml पर kg इन 12 feeds. तो 12 डिवाइडेड डोजेस में हमने देना, टोटल डोज 130 ml पर kg है जो कि 24 घंटे में देना है, तो 12 फीड्स में देना है एवरी 2 आवर्स डे नाइट, हमको हर 2 घंटे में जो फीड कराना है. और इन केस ऑफ हाइपोग्लाइसीमिया 1/4 ऑफ द दिस, वो हमने डिस्कस कर लिया कि 1/4 जो हमने
टू आवरली डाइट जो आती है, मान लीजिए कि 4 किलो का बच्चा 520 ml देना है और लगभग उसकी जो 12 आवरली डाइट आएगी वो लगभग 35 ml के आसपास आएगी, सॉरी 45 ml के आसपास आएगी, तो उसको 4 हिस्सों में डिवाइड करके 10 ml या 12 ml ईच 30 मिनट्स में देना है। जो हाइपोग्लाइसिमिया में हमने डिस्कस किया है कि डाइट उसको पहले 2 घंटे में 30 मिनट्स पे देनी है। देन जो फीड हम दे रहे हैं डेली, हम जो उसको ग्रेजुअली इंक्रीज करेंगे और फ्रीक्वेंसी को उसको कम करते जाएंगे, तो 2 घंटे के बजाय 3 घंटे में देंगे, 4 घंटे में देंगे, और उसकी जो डोज है वो उसको बढ़ाते जाएंगे। ब्रेस्ट फीडिंग ऑन डिमांड को एनकरेज करना है विद थेरेपेटिक फीड्स, और एनजी ट्यूब फीडिंग इज डन एज एंड व्हेन रिक्वायर्ड। अगर बच्चा मुंह से नहीं ले रहा है, कप नहीं कर रहा है, तो एनजी ट्यूब डाल के हम जो फीड करा सकते हैं उसी फीड को। देन अचीव कैचअप ग्रोथ, एंड कैचअप ग्रोथ के लिए जो हम कैचअप डाइट देते हैं F100, व्हेन चाइल्ड बिकेम स्टेबल दिस इज बेसिकली गिवन टू रीबिल्ड द वेस्टेड टिश्यूज। साइंस ऑफ रेडीनेस टू स्विच फ्रॉम F75 to F100, क्या क्या साइंस हैं जो जिसमें हम बोल सकते हैं कि F75 के बजाय F100 डाइट देनी है, तो उसमें है कि एपेटाइट ऐसे बच्चों में फिर से आ गई, कोई हाइपोग्लाइसीमिया का हाइपोथर्मिया का एपिसोड इन दिनों में नहीं हुआ जितने दिन हम F75 पे रहे। देन एडिमा जो है डिसअपियर होने लग गया। शेड्यूल क्या होना चाहिए F100 का, तो सेम अमाउंट में फर्स्ट 2 डेज जो है हम क्या करेंगे, जितना F75 पे छोड़ा था हमने उतने ही अमाउंट पे हमने 4 घंटे पे देते रहना है। देन वी विल इंक्रीज ईच फीड बाई 10 ml, हर फीड में हम 10 ml बढ़ाते हुए अप टू 20 ml पर केजी पर डे तक हम जो उसको देंगे। ये वेरियस जो रिलेटिव कंपोजिशन है F75 और F100 की, तो यहाँ देख सकते हैं कि हम यहाँ पे वो 75 किलो कैलोरी प्रोवाइड कर रहा है और 100 किलो कैलोरी 100 ग्राम्स जो है ये लो प्रोटीन रहता है, ये प्रोटीन लीवर जो है थोड़ा सा स्लो डाउन हुआ है, तो प्रोटीन हाई प्रोटीन को जो है लीवर मेटाबोलाइज नहीं कर पाता, इसलिए स्टार्टिंग में स्टेबलाइजेशन फेज में लो प्रोटीन फॉर्मूला हम देते हैं। लैक्टोज इंटॉलरेंस भी रहती है, तो इसलिए लैक्टोज भी कम उसमें इनिशियली हम देंगे, तो ये बेसिक डिफरेंसेस जो है इसमें रहेंगे। देन अदर जो पार्ट है वो है सेंसरी स्टिमुलेशन, तो जो सैम है सीवियर एक्यूट मालन्यूट्रिशन, इट अफेक्ट्स मेंटल एज वेल एज बिहेवियरल डेवलपमेंट विच कैन बी रिवर्स बाय अप्रोप्रिएट ट्रीटमेंट इंक्लूडिंग सेंसरी स्टिमुलेशन एंड इमोशनल सपोर्ट। तो बेसिकली प्ले थेरेपी जो है की जाती है इसमें, एंड मदर शुड बी टॉट टू प्ले विद चाइल्ड यूजिंग सिंपल एंड होममेड टॉयज। तो अलग अलग तरह के टॉयज हम यूज कर सकते हैं उसकी मोटर डेवलपमेंट या लैंग्वेज डेवलपमेंट के लिए। देन लास्ट स्टेप इज प्रिपेयर फॉर डिस्चार्ज एंड फॉलो अप, कि डिस्चार्ज के लिए हम कब जो है प्रिपेयर करें। तो WHO जो रिकमेंड करता है डिस्चार्ज का क्राइटेरिया, वो है जब बच्चा जो है वेट फॉर हाइट मोर देन और इक्वल टू -2 जेड स्कोर आ जाता है, तो वो जो है मॉडरेट की तरफ आ गया है या मॉडरेट से कम माल न्यूट्रिशन में आ गया है, या जो मिड अपर आर्म सरकमफ्रेंस है वो 12.5 cm मतलब नॉर्मल हो गई है। एडिमा लास्ट 2 वीक से नहीं है, देन ऐसे बच्चों को जो है हम वी कैन शिफ्ट देम टू कम्युनिटी केयर। एपेटाइट जो है नॉर्मल में आ गई है, मेडिकल कॉम्प्लिकेशन जो भी थी वो रिजॉल्व हो गई है, एडिमा जो है खत्म हो गया, एंड लास्ट 3 डेज में ये जो हम 4 साइन की बात करते हैं, IAP जो रिकमेंड करता है और WHO रिकमेंडेड साइंस हैं जब हमको डिस्चार्ज करना है, एंड ये दे आर IAP रिकमेंडेड जो इंडिया में फॉलो किए जाते हैं कि सेटिस्फैक्ट्री वेट गेन है लास्ट 3 डेज में, एटलीस्ट 5 ग्राम्स पर केजी पर डे उसने गेन किया लास्ट 3 डेज में, एडिमा नहीं है, मेडिकल कॉम्प्लिकेशन रिजॉल्व हो गई है और एपेटाइट उसकी नॉर्मल आ गई है, तब हम उसको डिस्चार्ज कर सकते हैं। तो दिस वाज ट्रीटमेंट ऑफ सीवियर एक्यूट मालन्यूट्रिशन।
बहुत सारा पार्ट इसमें रहता है, रहा है, बट इसी के साथ हम जो इसको फिनिश करना चाहते हैं। अब इन तीन लेक्चर्स के साथ आपका जो प्रोटीन, एनर्जी, माल न्यूट्रिशन है, मॉडर्न वाला पार्ट, वो सारा कंप्लीट कर लिया है हमने। तो इस तरीके से जो कुपोषण है और कुपोषण जन्य विकार हैं, तो उसमें हमने ओवरऑल 5 लेक्चर्स में शायद कंप्लीट कर लिया है। काश्य और फक एक में किया था, बाल शोष पारिकर भिक, और देन प्रोटीन एनर्जी माल न्यूट्रिशन क्लासिफिकेशन वाला पार्ट, देन मरासमस क्वाशियर कोर, एंड देन सीवियर एक्यूट माल न्यूट्रिशन एंड ट्रीटमेंट। तो इसके साथ ही ये सारा पार्ट कंप्लीट होता है। अब हम माइक्रो न्यूट्रिएंट डेफिशिएंसी पे बात करेंगे नेक्स्ट लेक्चर से, 2-3 लेक्चर्स उस पर लेंगे। देन फर्दर जो कुछ डिजीज रही हैं उनको पेपर से पहले कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। डायरिया, निमोनिया, सेरेब्रल पाल्सी, ADHD, इस तरीके से जो जो भी बची हुई हैं उनको करेंगे। तो थैंक यू ऑल।